चलो अभी मम्मी नहीं है, मैं चिकन को चावल के नीचे छुपा देता हूँ और चावल की प्लेट को बदल देता हूँ। मम्मी को कुछ भी पता नहीं चलेगा। अरे वाह, मैं तो बहुत ही इंटेलिजेंट हो रहा हूँ, मुझे तो गोल्ड मेडल मिलना चाहिए। अरे वाह मेरी प्यारी परी, मेरे आने से पहले ही खाना शुरू कर दिया। खा ले बेटा। अरे मम्मी सुनो ना, आज मुझे ज्यादा पैसा चाहिए क्योंकि स्कूल में आते समय मुझे बहुत भूख लगती है। ओ अच्छा, तो मेरी प्यारी परी मैं तुम्हें 50 रुपया देता हूँ। आते वक्त दुकान में पेट भर के ठूस लेना, आखिर तुम्हारी मम्मी के पास बहुत सारा पैसा है। थैंक यू मम्मी, आता हूँ। क्या कर रहे हो टकली दादाजी, मुझे बहुत भूख लगी है, जल्दी से मैगी बना के दो। अरे यार, मैं जब भी दुखी रहता हूँ ये लड़की मुझे और भी दुखी बना देता है। इधर पता नहीं ज्यादा लोग मेरे वीडियो पे क्यों नहीं लाइक कर रहा है और ये लड़की टकला टकला कहकर मुझे और भी दुखी बना रहा है।